भैया सब का समपा के पुत्र जग हम रहे हैं।
Gaya Tatanagar is now ready for departure from platform number 5. We wish you all a very happy, comfortable and safe journey. Thank you. कृपया ध्यान दीजिए गाड़ी संख्या 1, 2, 8, 7, 6 आनंद गया टाटानगर के रास्ते पुरी को जाने वाली कुछ ही समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 5 से चलने को तैयार है। हम आपकी सफल, सुखद एवं मंगलमय यात्रा की कामना करते हैं।